के मानी भी है खल्क करने वाला और खालिक के मानी भी है खल्क करने वाला। तो फिर फातिर और खालिक में फर्क क्या है? जब दोनों के मानी एक है तो इन दोनों में फर्क क्या है? बस फर्क ये है कि खालिक असबाब से खल्क करता है, फातिर अमर से खल्क करता है। फातिर अम्र से खल्क करता है, उसमें असबाब की जरूरत नहीं। तो अल्लाह ने अपनी दोनों सिफात को इस कुरान में रख के हमें ये बावर करा दिया कि ताकि तुम्हारे जहनों में किसी किस्म का कोई इबहाम न रहे, मैं चाहूं तो असबाब से पैदा कर दूं और मैं चाहूं तो बिना असबाब पैदा कर दूं। मुझे बताइए कि आसमान बनाने के लिए कोई सबब था? जमीन को हल करने के लिए कोई सबब था? सितारों को सबब करने के लिए कोई सबब था? बगैर असबाब के पैदा किया। और देखिए, खालिक और भी हो सकते हैं। तवज्जो, ये इस मिंबर का भी कोई खालिक है जिस मिंबर से मैं आपसे खिताब कर रहा हूं, इसका भी कोई खालिक है। किसी ने इसको खल्क किया मगर असबाब से किया। लकड़ी पहले थी, औजार पहले थे, स्किल पहले से थी, अफराद पहले से थे, तब ये खल्क हुआ। तो खालिक जब खल्क करेगा असबाब से करेगा। हजरत ईसा ने परिंदा बना दिया, तवज्जो, और बेइज़्निल्लाह तो उसका सबब है इज़्ने खुदा। लेकिन जब खुदा कोई शय खल्क करता है तो उसे जरूरत नहीं होती कि वो असबाब यकीनी मुहैया करे। वो चाहे तो असबाब से खल्क करे और चाहे तो बगैर सबब के खल्क कर दे। इसीलिए फातिरु समावात वल अर्ज, इसीलिए अल्लाह ने कुरान में अपना एक लकब बताया है, फातिरु समावात वल अर्ज। खालिकुल अर्ज बस समा भी है, तवज्जो, खालिकुल अर्ज बस समा भी है। ये कह के बता दिया कि मैं चाहता तो ये असबाब से भी पैदा कर देता। और फातिरु समावात वल अर्ज कह के बताया कि मैंने इसको बगैर असबाब के खल्क किया, जैसे चाहा। तो फिर अब फातिर का मानी क्या है? फातिर की खिलकत डिपेंड करती है मस्त।
یقول لہ کن فیکون۔ سورہ مبارکہ یاسین کی بڑی مشہور و معروف آیت ہے، اور یہ تو سورہ ہی بہت معروف ہے۔ اس میں کیا ہے کہ اس کا امر یہ ہے کہ جب وہ کون کہتا ہے فیکون، کوئی سبب نہیں ہے اس کے لیے۔ اچھا، یہ فے جو ہے، یہ فے ہے جواب امر۔ ایک ہے وہ کہتا ہے وہ ہو جاتی ہے، لیکن یہ فے یہاں یہ معنی دے رہا ہے کہ جب وہ کون کہتا ہے تو اسے ہونا پڑتا ہے۔ جواب امر ہے، اس کو ہونا پڑتا ہے جس کے لیے وہ کون کہتا ہے۔ تو اسی طرح اللہ نے جو گفتگو میں نے آپ سے شروع کی، کیا کیا گفتگو ہے؟ سما۔ اس آیت میں سما بڑا امپورٹنٹ ہے، بہت کلیدی ورڈ ہے۔ پھر سما، اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے اپنی کتاب کا وارث ان بندوں کو بنایا ہے جنہیں ہم نے چنا ہے۔ توجہ، اپنی کتاب کا وارث ان بندوں کو بنایا ہے۔ اچھا، پھر سب کو نہیں بنایا، سب کو نہیں بنایا، من عبادنا، سارے بندوں میں سے کچھ بندے ہیں۔ من قلت پہ دلالت کرتا ہے، یہ من قلت پہ دلالت کر رہا ہے۔ ثم اورثنا الکتاب الذی اصطفینا من عبادنا، کہ ہم نے اپنے بندوں میں سے کچھ کو اپنی کتاب کا وارث بنایا۔ اس کے معنی یہ ہے کہ سارے بندے اس کتاب کو لینے کے اہل نہیں ہیں، سارے بندے اس کتاب کے۔ اچھا، ایک ہے حامل کتاب ہونا، توجہ عزیزان محترم، ایک ہے حامل کتاب ہونا، ایک ہے وارث کتاب ہونا۔ ایک ہے حامل کتاب ہونا، ایک ہے وارث کتاب ہونا۔ وارث کی ذمہ داری حامل سے بڑی ہے، وارث کی ذمہ داری حامل سے بڑی ہے۔ ہم نے اپنی کتاب کا وارث ایسے نہیں بنا دیا۔ دیکھیے، وارث بنایا جاتا ہے ورثے کی نوعیت کے مطابق۔ جتنا اہم ورثہ ہوگا اتنا اہم وارث ہوگا، جتنا اہم ورثہ ہوگا اسی کے حساب سے، اسی کی نوعیت سے آپ اس کا وارث بنائیں گے۔ تو آئیے پہلے دیکھیں تو صحیح کہ یہ کتاب ہے کیسی، یہ کتاب ہے کیسی۔ کتابیں جو اس سے پہلے بھی آئی، توریت بھی آئی، زبور بھی آئی، انجیل بھی آئی، اللہ نے ان کے متعلق یہ نہیں کہا، ان کے متعلق یہ نہیں کہا۔ جب قرآن آیا تو کہا ثم، پھر، اور اصل کتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے اس قرآن کا وارث، اس کتاب کا وارث اپنے ان بندوں کو بنایا جنہیں ہم نے بندوں میں سے منتخب کیا تھا۔ اچھا، منتخب کس کو کیا ہے یہ بھی دیکھ لیں، ساتھ ساتھ چلیں، منتخب کس کو کیا ہے؟ قرآن ہی سے پوچھیں گے، ہم کیوں بتائیں کس کو منتخب کیا، ہم کیوں مشورہ دیں کس کو منتخب کر، ہم کون ہوتے ہیں اسے مشورہ دینے والے کہ تو کس کو منتخب کر؟ یہ اس کا اپنا انتخاب ہے۔ اب وہ اپنے انتخاب کا اعلان اس کتاب میں کر رہا ہے، ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، علی العالمین، ہم نے آدم کو منتخب کیا، ہم نے اصطفى کیا، چنا کس کو؟ ان اللہ اصطفى آدم، ہم نے آدم کو چنا، ہم نے نوح کو چنا، ہم نے آل ابراہیم کو چنا، اور ہم نے آل عمران کو چنا، آل العالمین، پورے عالمین میں، پورے عالمین میں۔ یا اللہ، تُو نے آدم کو چنا، تُو نے نوح کو چنا، تُو نے آل ابراہیم کو چنا۔ ابراہیم چنے ہوئے نہیں تھے، ابراہیم چنے ہوئے نہیں تھے، توجہ توجہ، اس لیے نہیں کہا یہاں یہ
इब्राहिम पर उतरे थे सहीफे, इब्राहिम हामिले किताब थे और इब्राहिम की नस्ल में वारिस किताब चाहिए था। सलावत भेजिए मोहम्मद और आले मोहम्मद। उनकी नस्ल में वारिस किताब चाहिए था। और हजरत इब्राहिम के बारे में तो यहां तो नहीं मैं, लेकिन पिंडी में अर्ज कर रहा हूं मैं कि इब्राहिम कौन है और इब्राहिम ने क्या कहा था जब इब्राहिम की का इम्तिहान लिया गया। वैसे तला इब्राहिम रब्बहु बिकलिमातिन फातम्महुन्ना काला इन्नी जाइलुका लिन्नासे इमामा। तवज्जो, क्योंकि अब यह बात मेरी बात से मरबूत हो रही है, इसलिए वो बात मुस्तार लेके यहाँ कह रहा हूँ, वो मौजू नहीं है मेरा। इब्राहिम नबी बने, इब्राहिम ने नबी बनने के बाद ये ख्वाहिश जाहिर नहीं की कि इसको मेरी जुर्रियत में रख दे, इसको मेरी जुर्रियत में रख दे। इब्राहिम रसूल बने, इस बात की ख्वाहिश जाहिर नहीं की कि मेरी जुर्रियत में रख दे। इब्राहिम खलील खुदा बने, इस बात की ख्वाहिश जाहिर नहीं की कि इसको मेरी जुर्रियत में रख दे। और इधर इधर बात इमामत पे आई तो फौरन कहा काला वमिन जुर्रियती, क्या इमामत को मेरी जुर्रियत में रखेगा? अच्छा, खुदा ने भी ये नहीं कहा कि रखूंगा या नहीं रखूंगा, हाँ या ना में जवाब नहीं दिया। कहा ला यनालो अहद ज़ालिमीन, कि तेरी नस्ल में भी अगर कोई जालिम हुआ तो वो वारिस किताब नहीं हो सकता। सलावत भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। वारिस किताब नहीं हो सकता। कौन सी किताब है ये? किताब कोई मामूली किताब है? ये किताब कोई मामूली किताब है? आम अपने बच्चों को समझाने के लिए पहले एक जुमला कहूं ताकि मेरे बच्चे इस बात को समझ जाएं। देखिए, कुरान को कम से कम अगर हम जाहिरी एतबार से भी अगर हिसाब करें तो 1400 बरस तो गुजर गए। इस कुरान को नाजिल हुए हुए 1400 बरस तो गुजर गए, और 1400 बरस से इस कुरान की तफासीर मुसलसल आ रही है, मुसलसल आ रही है। हर नई आने वाली तफसीर इस बात की दलील है कि अभी कुरान में गुंजाइश मानी मौजूद है, अभी कुरान में गुंजाइश मानी मौजूद है। अभी तक कुरान समझ नहीं आ सका, अगर समझ में आ जाता तो तफसीरें आनी बंद हो जाती, तो तफसीरें आनी बंद हो जाती। तफसीरों का मुसलसल आना इस बात की दलील है कि कुरान में अभी भी मानी की गुंजाइश है। अभी तक कुरान आपकी समझ में नहीं आया तो आप क्या समझते हैं कि ऐसी किताब का वारिस वो ऐसे को बना देगा जो मुझ जैसे को समझ आ जाए? सलावत भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। सलावत भेजिए मोहम्मद। हर खतीब ये जुमला कहता है, मैं भी हर खतीब की तरह यही जुमला दोहराता हूं कि वाहिद इबादत है जो खुदा करता है, इसके अलावा अगर कोई इबादत उसने की तो खुदा नहीं रहेगा। और दूसरा नुक्ता आपके जहनों को मुतवज्जे कराओ इस तरफ, कभी अल्लाह ने आपके साथ नमाज पढ़ी है? कभी अल्लाह ने आपके साथ नमाज पढ़ी है साथ वाले मुसल्ले पे खड़े होकर? कभी रोजा खोला है आपके साथ? कभी इफ्तार और सहर किया है? नहीं किया, कुछ नहीं किया, क्योंकि अगर वो ये करे तो अल्लाह नहीं रहता और हम न करें तो बंदा नहीं रहते। वो कर ले तो खुदा नहीं रहता, हम न करें तो बंदा नहीं रहते। अरे आपके एजाज को, आपके और मेरे इफ्तिखार को अल्लाह ने इतनी इज्जत बख्शी है कि जब हम दरूद भेजते हैं वो शरीक हो जाता है। सलावत भेजिए मोहम्मद। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह ने इस किताब का वारिस सुम्मा और असनल किताब, हमने वारिस बनाया इस किताब का। इस किताब की क्या खसूसियत है? किताब को खोलिएगा पहले, किताब को खोलिएगा पहले, और पहले खोलने के बाद जब आपको सूरह हम्द नजर आएगी, सूरह हम्द नजर आएगी,
तो आवाज आएगी उससे पहले भी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसकी अजमत को देखते चले जाएंगे कि अल्लाह के नाम से जो रहमान भी है और रहीम भी है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तवज्जो, अब इस किताब का वारिस वो होगा। तवज्जो, पहली ही आयत से ये बात आपको बता दूं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जिस परवरदिगार की, जिस आलमीन के रब की आप तारीफ कर रहे हैं, वारिस वो होगा जिसे कम अज कम आलमीन का इल्म हो, आलमीन का इल्म हो, जो जानता हो। हम में से कितने हैं जो जानते हैं आलम कितने हैं? हम तो एक आलम में आते हैं, आंखें खोलते हैं, फिर आंखें बंद हो जाती हैं, एक और आलम में चले जाते हैं, खत्म, सिलसिला खत्म। तो हमें तो बस इतना पता है, और वो जहां आंखें बंद होकर जिस आलम में जाते हैं उसका भी नहीं पता, उसका भी नहीं पता। अल्लाहु अकबर। तो अजीजाने गिरामी, कौन सी किताब है ये? ये मैंने एक आयत से इक्तिबास पेश किया। आइए इसी किताब के बारे में आपको बताऊं, क्या है ये? हुदन लिल मुत्तकीन, ये मुत्तकीन के लिए हिदायत है। अच्छा, यहां एक बड़ा अजीबो गरीब नुक्ता उठाया जाता है, बड़े बड़े लोग इस नुक्ते को उठाते हैं कि ये तो मुत्तकीन के लिए हिदायत है, हम क्या करेंगे पढ़ के जब हमें हिदायत मिलेगी नहीं? जब हमें हिदायत मिलनी नहीं, मुत्तकीन के लिए हिदायत है, तो हम क्यों पढ़ें? हम क्यों पढ़ें? अल्लाह अकबर, हम क्यों देखें? वो ये मुत्तकीन के लिए हिदायत है। ये सफात, ये अल्फाज, ये आराब, ये हरूफ, ये सब हिदायत है मुत्तकीन के लिए। तो अल्लाह ने आपको मुत्तकी होने से मना कब किया है? अल्लाह ने आपको मुत्तकी होने से मना कब किया है? और मुत्तकी होने में कोई मेहनत तो नहीं लगती? मुत्तकी होना किसे कहते हैं? मुत्तकी होना कहते किसको हैं? उसके लिए कोई लंबी चौड़ी रियाजत नहीं है। मुत्तकी होने के लिए कोई लंबी चौड़ी रियाजत की जरूरत नहीं है। मुत्तकी तो आप एक आयत से हो जाएंगे, एक फरमाने रसूल से हो जाएंगे कि एक आयत है कि जो रसूल दे वो ले लो, जिससे रोके उससे रुक जाओ। और मुत्तकी होना किसे कहते हैं? मुत्तकी होना कहते ही से है। तो अब मुझे ईमान ईमान से कोई बताए, ये किताब जो हुदन लिल मुत्तकीन है, ये समझ में नहीं आ रही तो क्या इसका वारिस मुझे और आपको बना देगा? किसको बनाएगा? हुदन लिल मुत्तकीन, ये इसकी सिफत है। इसकी एक और सिफत है, वो भी कुरान ही में मौजूद है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लौ अंजलना हाज़र कुरान अला जबल लरायतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाह वतिल्कल अम्साल नज़रिबुहा लिन्नास लअल्लहुम यतफक्करून। सलावत भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। लौ अंज़लना हाज़र कुरान, अगर हम, तवज्जो, अगर हम इस पहाड़ को, अगर हम इस कुरान को पहाड़ पे नाज़िल कर देते, किसी पहाड़ पर हम इसको नाजिल कर देते, लो अंजलना हादर कुरान अला जबल लरायतहु, तो तुम देखते खाशियन मुतसद्दिअन मिन खशियतिल्लाह, वो खौफ इलाही से रेदा रेदा हो जाता, लरस जाता। तो हमारा सलाम है कल्ब पैगंबर पर जो उस पहाड़ से ज्यादा मजबूत है जिसने सौते इलाही बता। सलावत भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए जब अल्फाज उतरे, मजाल है किसी की? किसकी मजाल है कि जो खुदा के अल्फाज, खुदा के अल्फाज जलालते, एक टर्मिनोलॉजी दे रहा हूं आपको, जाके देखिएगा, सोचिएगा, गौर कीजिएगा, तो आपको ये जुमला समझ में आएगा। है कोई ऐसा जो जलालते सौते इलाही बर्दाश्त करे? जलालते सौते इलाही, अल्लाह की आवाज की जलालत कोई बर्दाश्त कर सकता है?
अरे अल्लाह की चमक भूसा से बर्दाश्त नहीं हुई, चमक थी तवज्जो, वो चमक तो बर्दाश्त नहीं हुई, आवाज कैसे बर्दाश्त होगी। ये सीना है पैगंबर का, इसीलिए अल्लाह ने बड़ा नाज करके कहा है अपने हबीब पे कि नज़ला अला क़ल्बिका बिहिर रूहुल अमीन। ए मेरे हबीब, मैंने ये कुरान रूहुल अमीन के जरिए तेरे दिल पे उतारा है, मैंने तेरे दिल को इस काबिल समझा है कि तेरा दिल मेरे अल्फाज का हामिल बन सके, कि तेरा दिल मेरे अल्फाज का हामिल बन सके। तवज्जो, अरे हामिल होने के लिए मोहम्मद का दिल होगा तो बारिश होने के लिए अली की ताकत होगी। सलावत भेजिए मोहम्मद वाले। एक मतलब और बुलंद आवाज से सलावत। हमने इस किताब का वारिस, और अगर ये कुरान पहाड़ पर उतर जाता, तवज्जो, अच्छा ये कुरान जो पहाड़ पर उतरने की बात हो रही है, ये हम सब के घरों में मौजूद है, गिलाफ में लिपटा हुआ है। एक बात आपको बताता जाऊं, क्योंकि ये भी मेरी जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी है, वरना कयामत के दिन आप बच जाएंगे मैं फंस जाऊंगा। मुझसे सवाल होगा कि सरकार आप कसीदा ही पढ़ते रहे या हमारी भी तो बात की, आप तो वाह वाह करके चले जाएंगे। तीन चीजें हैं जिन्हें खुदा कयामत में कुव्वत गोयाई अदा करेगा, जो अल्लाह से शिकवा करेंगे। एक वो मस्जिद जिसको आबाद नहीं किया गया। तवज्जो अज़ीज़ाने मोहतरम, ये हुसैनियत का पैगाम है। आज सारी मस्जिदें हुसैन के सदके में हैं, ये मैं आपको बता दूं। हुसैन अगर आज करबला ना हो, खुदा की कसम मिंबर से कह रहा हूं, अकीदत का जुमला नहीं कह रहा हूं, ये अकीदत का जुमला नहीं, हकीकत का जुमला है कि अगर हुसैन ना होते तो ये मस्जिदें कहीं नजर ना आती। क्यों? इसलिए कि उसका तो टारगेट ही यही था, यजीद का टारगेट यही था। लाबत बनू हाशिम बिल मुल्क वला जा खबर वला वही नजर, ना कोई वही आई, ना कोई फरिश्ता आया, बनू हाशिम का ढोंग था। तो आज जो हम मस्जिदों में जा रहे हैं ना, ये हुसैन के जिक्र का सदका है। तो अज़ीज़ाने गिरामी, वो मस्जिद जिसको आबाद नहीं किया गया, वो कयामत में अल्लाह से शिकवा करेगी। वो आलिम जो पब्लिक और कम्युनिटी में मौजूद था मगर उससे कोई मसला दरियाफ्त नहीं किया गया। अज़ीज़ाने गिरामी, ये मैसेज है आज की मजलिस का, याद रखे मेरे नौजवान, वो आलिम के जो मौजूद था कम्युनिटी में मगर उससे कोई मसला दरियाफ्त नहीं किया गया। तीसरा, वो कुरान जो महंगे तरीन जुजदान में लिपट के अलमारी में पड़ा रहा, वो कयामत में अल्लाह उसको गोयाई देगा। वो शिकायत करेगा खुदा से कि मैं था मुझे पढ़ा नहीं, मैं था मुझसे किसी ने हिदायत नहीं ली। अच्छा, ये जो कुरान है जिसे हमने लपेट के अपनी अलमारियों में रखा हुआ है, ये मैं जुमला कह रहा हूं, मैं तमाम मोमिनीन से और तमाम मुसलमानों के मुताबिक इस मामले में हुस्न ज़न रखता हूं कि कोई मुसलमान ऐसा नहीं जो कुरान की ज़ियारत में करता हो, कम से कम, कम से कम। और कुरान से दोस्ती बड़ी जरूरी है, ये मेरा पैगाम है, याद रखिएगा, कुरान से दोस्ती बड़ी जरूरी है। इसलिए कि अगर कुरान से दोस्ती ना हुई तो बारिश से कुरान छोड़ देगा, तो फिर बारिश से कुरान छोड़ देगा। कुरान से दोस्ती आपने नहीं रखी, बारिश से कुरान ने आपको नहीं, आपको आपके करीब नहीं आया, अब सोच ले दुनिया और आखिरत में क्या होगा। सलावत भेजिए मोहम्मद वाले। तो ये जो कुरान है, ये कुरान है, देखिए हर चीज के मानी होते हैं, बगैर मानी के कोई चीज समझ में नहीं आती, हर चीज का वजूद होता है। अब ये जो कुरान हमारे पास घरों में रखा हुआ है, ये है कुरान का वजूद मलफूजी, लफ्जों में वजूद मकतूबी,
किताब की सूरत में हमारे पास मौजूद है, ये वजूद मक्तूबी है। मुझे आप इस वजूद मलफूजी से और वजूद मक्तूबी से दो रकअत नमाज पढ़ के दिखा दें, कोई अगर आप में से पढ़ सकता हो। कुरान में पूरी नमाज की तरकीब मौजूद है, उसके बावजूद सामने कुरान खोले, कुरान रखें और दो रकअत नमाज मुझे पढ़ के दिखा दें, जहां ऐसी ही तरतीब हो जिस तरतीब से हम नमाज पढ़ते हैं। तवज्जो, तो कुरान जो हमारे पास मौजूद है ये सामित है, बोलता नहीं है। खुदा ना खास्ता अगर आज किसी ने नमाज फजर नहीं पढ़ी तो किसी कुरान ने किसी के कंधे पे आके हाथ रखा कि तुमने आज कुरान नहीं पढ़ी, तुमने आज नमाज नहीं पढ़ा, तुमने आज तिलावत नहीं की। कहा कभी कुरान ने? नहीं कहा ना। इसलिए कि सामित है, बोलता नहीं है। अब समझ में आया फलसफा? हसबना किताबुल्लाह, हमारे लिए किताब काफी है। हमें वो किताब दो जो ना रोके ना टोके। रसूल ने कहा नहीं, मैं ऐसा नहीं करूंगा। किताब अल्लाह है, वइज्रती अहले बैती, पढ़ोगे वहां से सीखोगे यहां से। दोनों इंतजाम बैलेंस करते गए ना, वरना मेरे पास तो बेहतरीन एक्सक्यूज था। अल्लाह ये तो लफ्ज से मुझे समझ ही नहीं आए, मुझे पता ही नहीं चला नमाज कैसे पढ़नी है, मुझे पता ही नहीं चला रोजे कैसे रखना है। इसी शिकवे को मिटाने के लिए तो कहा वइज्रती अहले बैती। ये है कुरान का वजूद हकीकी, ये है कुरान का वजूद हकीकी। सबसे पहले पैगंबर ने आवाज दी, पैगंबर जानते थे कि कुरान में तरकीब नमाज तो है, मगर क्या जिस तरह बिखरी हुई है मुसलमान पढ़ नहीं सकेगा। तो आपने फरमाया सल्लू कमा राय तो मुनी मुसल्ली, नमाज पढ़ो जैसे मैं पढ़ता हूँ, मुझे देखते चले जाओ, नमाज पढ़ते चले जाओ। इसीलिए पैगंबर जाते हुए ये दोनों इंतजाम करके गए थे। तो जब कुरान-ए-सामित की हैबत की बात कर रहा है खुदा, क्या बात कर रहा है कि अगर मैं इसे पहाड़ पे उतार देता तो पहाड़ खशियत इलाही से रेजा रेजा हो जाता। पहाड़ की तारीफ क्या है? अगर किसी से कहा जाए कि पहाड़ की तारीफ करो, पहाड़ कहते हैं पत्थरों के गैर मुनज्जम ढेर को, पत्थरों के गैर मुनज्जम जमादात के गैर मुनज्जम ढेर को हम पहाड़ कहते हैं। तवज्जो, अगर इस गैर मुनज्जम ढेर पर पहाड़ पर खुदा नाजिल हो जाता कुरान। अच्छा क्या रुक के एक और बात मेरे जहन में आ गई, सुनते चलिए। पहाड़ कुरान उतरा तो गारे हिरा में, पहली वही तो वही आई ना, तो वो गारे हिरा है तो पहाड़ पे ना, वो गारे हिरा है तो पहाड़ पे। और कुरान अल्लाह कह रहा है वो रेजा रेजा हो जाता। क्या नाऊज़ बिल्ला, कुरान में क्या तनाकुस है कि वो कह रहा है रेजा रेजा हो जाता, यहाँ उसी पहाड़ पर गार बनवा रहा है, उसी गार में कुरान उतार रहा है ना, बहुत तलब बात। तो अब देखिए यही तो उसका इंतजाम है। अल्लाह ने कहा कि पहाड़ रेजा रेजा हो जाता, तो अल्लाह ने पहाड़ को रेजा रेजा होने से बचाया वजूद मोहम्मद के सदके में। मोहम्मद है, कुरान उतरा और मोहम्मद पर रोक गया। अगर मोहम्मद पहाड़ ना होते तो ये रेजा रेजा हो जाता। अगर मैं पहाड़ पे उतारता तब रेजा रेजा हो जाता। मैंने इसीलिए मोहम्मद को गार में बुलाया ताकि पहाड़ भी बच जाए और कुरान भी उतर जाए। सलावत भेजिए मोहम्मद वाले। अब यह है कुरान सामने, तवज्जो, अब यह है कुरान सामने।
आइए, अब ये तो समझ में नहीं आ रहा, अब अल्लाह को चाहिए कि अब कोई कुरान नाज़िल भी भेजे, अब कोई बोलने वाला कुरान भी भेजे, अब कोई समझाने वाला भी भेजे। अब अल्लाह समझाने वाले का बंदोबस्त कर रहा है और कर भी पैगंबर की दुआ से रहा है, कर भी पैगंबर की दुआ से रहा है। पैगंबर क्या फरमाते हैं, रब्बे अदखिलनी मुदखल सिद्दिन व अखरिजनी मुखरज सिद्दिन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। परवरदिगार मुझे इस शहर मक्का से निकाल सच्चाई के साथ, मुझे शहर मदीना में भेज सच्चाई के साथ, और अपनी बारगाह से तवज्जो, अपनी बारगाह से एक मददगार भेज, अपनी बारगाह से पैगंबर खुदा ने, अच्छा मूसा ने मांगा था अपनी मर्जी का मददगार, मूसा ने मांगा अपनी मर्जी का मददगार, और मेरा नबी है मूसा का नबी, मेरा नबी है मूसा का नबी। मूसा ने मांगा अपनी मर्जी का, पैगंबर ने उठाई बॉल और अल्लाह के कोर्ट में दे दी, क्या तू जान और तेरा काम जाने। उसने कहा अच्छा मुझसे मांगा है तो सही कि तुझे अपने ही घर से दूंगा, अपने ही घर से दूंगा। तवज्जो, अगर कुरान सामे पहाड़ पे उतरता तो रेदा रेदा हो जाता, तो अब अगर कुरान नाज़िल के लिए दीवारे काबा शक हो जाए। अगर कुरान नाज़िल के लिए दीवारे काबा शक हो जाए तो कौन सी बड़ी बात है, कौन सी बड़ी बात है। पैगंबर अली को लेके जब बाहर निकलते हैं, जब बाहर निकलते हैं तो अपनी जबान को अली की जबान में देते हैं। बहुत दफा सुनी हुई है आपने बातें, बहुत दफा सुनी हुई है, ये पैगंबर ने अमल बाहर क्यों किया था, काबे के अंदर कर लेते, ये बाहर ला के पब्लिक में करने की क्या जरूरत थी। अल्लाह अकबर, ये पब्लिक में करने की जरूरत इसलिए थी कि उनका सवाल बड़ा अजीब था। वो ये कहते थे कि तुम खुद से रसूल बन गए हो, तो अल्लाह ने जवाब दिलवाया था कि मेरी रिसालत के लिए एक अल्लाह गवाह है और एक वो जिसके पास पूरी किताब का इल्म है, पूरी किताब का इल्म है। तो पूरी किताब का इल्म उन्हें दिखाने के लिए अली को बाहर लाए थे, और अली की जहन में जवाब दे के जब अली ने कहा था या रसूल अल्लाह, तीन दिन के अली ने कहा था, तीन दिन के अली ने कहा था या रसूल अल्लाह। अच्छा तीन दिन के ईसा के बोलने पे कोई एतराज नहीं, तीन दिन के ईसा के बोलने पे कोई एतराज नहीं, तीन दिन के अली कैसे बोल पड़े, तीन दिन के अली कैसे बोल पड़े। चलो मैं भी आपके साथ आ जाता हूं तो मुझे एक बात का जवाब दे दीजिए, तवज्जो। अरे अली के तीन दिन के बोलने को अली का मौजज़ा न मानो, मोहम्मद के हाथों का मौजज़ा मान लो, और उसके बाद फिर क्या कहा था अली ने, या रसूल अल्लाह तौरात सुनाऊं, ज़बूर सुनाऊं, इंजील सुनाऊं या कुरान सुनाऊं। या अली तौरात आ चुकी आपको आती होगी, ज़बूर आ चुकी आपको आती होगी, इंजील आ चुकी आपको आती होगी, ये कुरान तो अभी मुकम्मल हुआ नहीं, कुरान तो अभी मुकम्मल हुआ नहीं। तो आवाज आएगी कि तुमने कुरान पढ़ा नहीं, यार रहमान अल्लाह कुरान खलक इंसान अल्लाह बयान, वो अल्लाह वो है जिसने कुरान को पढ़ा कर इंसान को पैदा किया है। तो वो होंगे, इसीलिए अब कौन होगा वारिस, वारिस है कुरान कौन होगा, वारिस है कुरान वो होगा कि अगर उसके सामने कोई आके ये बात कहे। तवज्जो अजान मोहतरम, आपकी जहमतों को मुख्तसर कर दूं, गर्मी की शिद्दत भी मेरे पेश नजर है, बस एक बात आपको कहके और बाद मसाइल में दाखिल हो जाऊं। एक शख्स आया मेरे मौला अमीरुल मोमिनीन अली के इब्ने अबी तालिब के आके कहने लगा कि या अली मुझे इस आयत ने शक में डाल दिया। एक आयत है, जाके देखिएगा, नौजवान बच्चे देखें,
سورہ زخرف کی آیت ہے, آیت کا نمبر ہے 45. وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا. اے رسول, اب یہ آیت ہے مکی, یہ آیت ہے مکی. وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا. اے رسول, ان رسولوں سے سوال کرو جو تم سے پہلے نبی تھے. وَسْأَلْ صیغہ امر ہے, اگر رسول کرے تو مکے میں اور نبی کوئی ہے نہیں, اور اگر نہ کرے تو تکذیب آیت ہے, تو تکذیب آیت ہے. اس نے آگے کہا, یا علی, مجھے اس آیت نے شک میں ڈال دیا. عنوان کی آیت آپ کے ذہن میں رہے کہ ہم نے اپنی کتاب کا وارث انہیں بنایا جنہیں ہم نے چنا, جنہیں ہم نے وراثت کا اہل پایا, جن میں ہم نے یہ ہم نے صلاحیت دیکھی کہ یہ کتاب کو سنبھال سکتے ہیں, انہیں ہم نے وارث بنایا. ایک مرتبہ امیر المومنین کے سامنے جب یہ جملہ کہا نا, تو امیر المومنین کی پیشانی پہ غضب کے آثار نمودار ہوئے اور جملہ کہا میرے مولا نے کہ سن, آیتیں تو شک نکالنے کے لیے آتی ہیں, یہ کون سی آیت ہے کہ جس نے مجھے شک میں ڈال دیا؟ اس نے آیت بتائی. اب کہتے مولا, مولا کہتے سن کا سن, ہم جانتے ہیں کون سی آیت گھر میں آئی, کون سی باہر آئی, کون سی خشکی میں آئی, کون سی تری میں آئی, کون سی زمین پر آئی, کون سی آسمان پر آئی, ہم جانتے ہیں. نانو عالمو, ہم یہ بات جانتے ہیں کہ کون سی آیت کہاں سے آئی. کہ مولا بتائیے, کہ جب میرے نبی کی سواری معراج کی شب آسمان پہ لے جائی گئی, چوتھے آسمان پہ تمام انبیاء کو دو رویا قطاروں میں کھڑا کر دیا گیا, درمیان سے میرے محمد کی سواری کو گزارا گیا, پھر کہا وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا. اے رسول, ان سے سوال کر کہ تم نبی کیسے بنے, تم رسول کیسے بنے. اب انبیاء نے سوال کیا, اب انبیاء نے سوال کیا, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, اللہ اکبر, یہ کہہ کے کہا یا رسول اللہ کہا. اب مجھے نہیں معلوم یہ آدم نے رسول کو بحیثیت رسول کہاں دیکھا, نوح نے رسول کو بحیثیت رسول کہاں دیکھا, ابراہیم نے رسول کو بحیثیت رسول کہاں دیکھا. کہیں تو دیکھا ہے, کہیں تو دیکھا ہے, جو آدم صفی اللہ بنے, نوح نجی اللہ بنے, ابراہیم خلیل اللہ بنے, موسیٰ کریم اللہ بنے, کہیں تو دیکھا ہے. تم دور کہا پیغمبر نے پوچھا, بتاؤ تم نبی کیسے بنے, بس ختم کیا میں نے اپنے باب فضائل کو, تم نبی کیسے بنے. کہا یا رسول اللہ, ہمیں تین شہادتوں کی بنیاد پر نبی بنایا گیا. سب سے پہلے ہمیں لا الہ الا اللہ کی شہادت پر نبوت ملی, پھر آپ کی رسالت پر نبوت ملی, پھر آپ کے بھائی علی کی ولایت پر ہمیں نبوت ملی. اللہ اکبر, بس یہ ولایت علی ہی تو ہے, ولایت علی. ایک جملہ کہہ کے آگے پڑھ دوں, آج کا تو آج کے دور کا بھی ہاٹ ٹاپک ہے ولایت علی. ولایت علی کو نہ کبھی خطرہ تھا, نہ ہے اور نہ ہوگا, کبھی خطرہ نہیں تھا, اور کوئی علی کی ولایت کی وکالت نہیں کر سکتا سوائے محمد کے اور خدا کے, کوئی ولایت کی وکالت نہیں کر سکتا. اللہ اکبر, نہ علی کو ہماری وکالت کی ضرورت ہے. علی کی تعریف کے لیے زمین و آسمان بہت ہیں, علی کی ولایت کی تعریف کے لیے کائنات بہت ہے. خدا را, خدا را, خدا را, ولایت وہ خدا ہے, ولایت وہ خدا ہے کہ جس میں علی کے ساتھ خدا شریک ہے, جس میں علی کے ساتھ پیغمبر شریک ہے. اللہ اکبر, بس یہ ولایت ہے, یہ ولایت کی دشمنی ہی تو ہے جو آپ آج اتنی گرمی میں یہاں بیٹھے. اللہ اکبر, عزیز و محرم ختم ہو گیا, کتنی تیاریاں کی تھی آپ نے,
मुहर्रम आ रहा है, मुहर्रम आ रहा है, मुहर्रम आ रहा है। अजीज मैं जुमला कहूं, शहर और बस्तियां कितने अरसे में बसती हैं, कितने अरसे में बसती हैं, मुंतकों लग जाती है बस्तियां बसने में, लेकिन हुसैन ने 8 दिन में वो बस्ती बसवाई है, वो बस्ती बसाई है हुसैन ने 8 दिन में, जो कयामत तक अबदुल आबाद रहेगी। अल्लाह हु अकबर। अच्छा वो बस्ती ऐसे ही नहीं बसा दी हुसैन ने, अरे उसमें हुर का खून दिया, उसमें ज़ुहैर अयन का खून डाला, उसमें हबीब इब्ने मज़ाहिर का खून डाला, उसमें मुस्लिम इब्ने उसैया का खून डाला, उसमें बनू हाशिम का खून डाला, सेजा बनू हाशिम के खून से उस जमीन को। और अब आखिर में सुने किसका नाम लूंगा मैं, हुसैन ने अपने 18 बरस के जवान का खून, 18 बरस के जवान के खून से सेजा है हुसैन ने इस कर्बला की जमीन को। अल्लाह हु अकबर। अदनारो मैं अब जिसका जिक्र करने लगा हूं ना, मेरे मौला फरमाते हैं कि मुझे वो आग अच्छी नहीं लगती जो मेरे अकबर पे डालो। हुसैन को अकबर इतना प्यारा है, हुसैन को अकबर। मदीने के जमाने में लैला ने एक अजीब मंजर देखा था कि निस्फ शब को अली अकबर के चेहरे पे एक साया देखा, एक साया देखा, उठ के दौड़ के आई तो अजीब मंजर देखा, हुसैन सोते हुए अली अकबर के कभी इस रुखसार में प्यार करते हैं, कभी इस रुखसार में प्यार करते हैं। अल्लाह हु अकबर। हुसैन का, हुसैन की आंख का तारा है अली अकबर। अब अली अकबर अजादारो करबला आ गई, करबला आ गई अजादारो। अब जो करबला आई ना, जा चुके अंसार, जा चुके सवा मंसार, मेरी माएं बहनें बेटियां सब सुन रही हैं, खुदा इन बच्चों की जवानियों को सलामत रखे अली अकबर के सबके में। मैं क्या मसायब बयान करूं अली अकबर के, अली अकबर के मसायब तो लैला से कयामत में सुनिएगा। अली अकबर के मसायब बयान करना मेरे और आपके बस का काम नहीं है, ये कयामत में लैला बताएगी कि क्या हुआ। अदादारो, अदादारो जब समझा चुके ना तो अली अकबर, अल्लाह हु अकबर, अली अकबर आते इजाजत देने के लिए, हुसैन इजाजत नहीं देते, हुसैन जाने नहीं देते। अल्लाह हु अकबर, कैसे जाने दें, कौन सा बाप है जो अपनी आंखों को बेनूर करना चाहता हो, जो अपनी आंखों की रोशनी को खो देना चाहता हो, और जिसका अली अकबर जैसा जवान बेटा हो। अल्लाह अकबर। अजादारो कहने लगे हुसैन जाओ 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 अली अकबर, जाओ माँ से इजाजत ले लो, जाओ माँ से इजाजत ले लो। माँ से इजाजत ली, लेके आए कहा बाबा अम्मा से इजाजत मिल गई, कहा अब उससे इजाजत लो जिसने तुम्हें पाला है, जाओ अब उस मुबीन से इजाजत लो जिसने तुम्हें पाला है। मैं तमाम तफसीलात छोड़ रहा हूँ। अली अकबर गए जनाब ज़ैनब के पास, इजाजत ली बीबी से, बीबी से इजाजत ले रहे हैं। अब रावी एक अजीब जुमला कहता है, कहता है बस खेमे का पर्दा उठता हुआ देखता हूँ और गिरता हुआ देखता हूँ, ऐसा लग रहा है कि अली अकबर निकलना चाहते हैं और बीबियां बाहर आने नहीं दे रही। इसी रुखसत की हालत में हुसैन की एक 4 साल बेटी है जिसका हाथ घोड़े पे बैठे हुए अली अकबर पे नहीं जा रहा, वो रकाब पे हाथ रख के कहती है भैया मुझे अकेला छोड़ चले, भैया मुझे अकेला छोड़ चले। अल्लाह हु अकबर। ये कहते हुए अली अकबर आए, बाहर आए अली अकबर, बाबा से मिले। एक जुमला कहूँ सुनेंगे आप सब औलाद वाले हैं, औलाद वालों एक जुमला सुनो, आखिरी मर्तबा बाप ने बेटे को गले से लगाया, आखिरी मर्तबा बाप ने बेटे को गले से लगाया, अली अकबर को रुखसत किया। अब जब रुखसत किया ना अली अकबर को, तो अली अकबर ने पीछे एक आहट महसूस की, एक आहट महसूस की अली अकबर ने, आहट अजीब थी। रुक के देखा, कहा देखा बाबा आ रहे हैं, घोड़े से नीचे उतरे, कहा बाबा आप चले जाइए। कहा बेटा मैं क्या करूं, नाना ने कहा था, नाना ने कहा था कि कुर्बानी को आगे आगे चलाया कीजिए, खुद पीछे पीछे चलना चाहिए। ए अली अकबर, तुम मेरे राय खुदा की कुर्बानी हो और वाहिद शहीद है करबला का कि जिसको भेजते हुए हुसैन ने अल्लाह को गवाह किया है। अल्लाह को गवाह इसलिए किया कि परवरदिगार
जब भी मैं तेरे रसूल की ज़ियारत करना चाहता था मैं अपने बेटे को देख लेता था। अल्लाह अकबर, अली अकबर गए, अली अकबर गए, लड़ाई की, लड़ाई करके वापस आए। जब वापस आए तो वापस आने के बाद बाप से एक घूंट पानी तलब, बाप से एक घूंट पानी तलब किया। अब जब बाबा से पानी तलब किया ना एक घूंट, अल्लाह अकबर, बाबा ने अपनी ज़बान अली अकबर की ज़बान दी। एक मरतबा पीछे है, बाबा आपकी ज़बान तो मुझसे भी ज्यादा खुश है, मुझसे भी ज्यादा खुश है। अदादारो ये आगे बढ़, ये आगे चले थे। एक मरतबा अजीब मंजर देखा, अजीब मंजर देखा, अली अकबर के मुकाबले में जो दुश्मन आया। एक मरतबा फौरन हुसैन ने फिरजा से कहा, फिरजा जाके लैला से कहो कि अपने बाल खोल के दुआ करें, माँ की दुआएं बच्चों के हक में कबूल होती हैं। अदादारो, लैला ने दुआएं कबूल करनी शुरू की और इधर इधर अली अकबर ने लड़ना शुरू किया। फिर वो एक वक्त आ गया कि अली अकबर ने घोड़े की बाहों में हाथ डाल के, अदादारो जुमला सुनिएगा और सीने में हाथ बांध के सुनिएगा, जो भी शहीद हुआ उसने हुसैन को मदद के लिए बुलाया है, मगर ये बेटा था, पता था मेरा बाप लाशे उठा उठा के थक गया है, तो ये नहीं कहा कि बाबा मेरी मदद को आओ। जुमला कहा, अलैकुन्ना मिन्ने सलाम, बाबा मेरा आखिरी सलाम। अज़रुकुमल अल्लाह, खुदा किसी कम में न रुलाए सिवाय गमे इमामे हुसैन के। ये घर आबाद रहे, बानियाने अज़ा आबाद रहे। अल्लाह अकबर, अज़ादारो, अली अकबर घोड़े से नीचे आए। मैंने तमाम तफ़सीला छोड़, घोड़े से नीचे आए, हुसैन ये कहते हुए उठे, अली अकबर मुझे नजर नहीं आता, अली अकबर मुझे नजर नहीं आता। ये कहते कहते आप आए, दरबंदी का एक जुमला सुना दूं आपको। अरे वो क्या फरमाते हैं, फरमाते हैं, पदर पदर बलाश पेसर जानू बजानू बादू बादू नसीर, हुसैन अली अकबर की लाश पर खुजलियों के बल और कोहनियों के बल चल के गए। अदादारो गए, अभी अली अकबर में रबर ने जा बाकी है, मैं दो तीन मिनट की जहमत और दूंगा, ये मसाए पढ़े नहीं जा सकते। अरे शहर सर रखा, का बेटा क्या हुआ, सीने पे हाथ है, का बाबा एक जालिम ने बरसी का फल मारा और वो बरसी का फल मेरे सीने में तोड़ गया। अगला जुमला सुनिएगा, जब कभी याद आए तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। का बाबा वो फल तोड़ के चला गया है और ये कहता हुआ गया है कि सुना है कि हुसैन बड़ा साबिर है। सुना है कि हुसैन बड़ा साबिर है, आज मैं हुसैन का सब्र देखूंगा। अदादारो, एक मरतबा हुसैन ने पर्ची पे हाथ रखा, पर्ची पे हाथ रखा हुसैन ने, अब जो पर्ची पे हाथ रखा ना, का बेटा बेटा, एक मरतबा आसमान की तरफ देखा, आसमान की तरफ देख के जुमला का परवरदिगार गवाह रहेगा, मेरी आंखों पे पट्टी नहीं है, परवरदिगार तू गवाह रहना, मेरी आंखों पे पट्टी नहीं है। अदादारो, एक मरतबा का बेटा बेटा, तू नादे अली पढ़, मैं पर्ची निकालता हूँ। अजीब मंजर तारीख का उलमा ने लिखा है, यहाँ अजीब मंजर लिखा है कि ये वो वक्त था जब फरिश्तों ने तस्बीह छोड़ दी, मलाइका ने तस्बीह छोड़ दी, पूरों के बाद ने इबादत छोड़ दी, अरे तमाम अंबिया ने इबादत छोड़ दी, सब करबला में देखने लगे, सब करबला में देखने लगे। एक तरफ रसूल अल्लाह आए ज़माने हाल में, रसूल अल्लाह आए, अमीरुल मोमिनीन आए, अरे हसन मुज्तबा आए, सब हुसैन के गिर्द है। जो हुसैन की इस कैफियत को देखता है तो चेहरा इधर कर लेता है, कोई चेहरा इधर कर लेता है, मगर कुछ ही देर में हुसैन को अपनी पोस्ट पर एक हाथ महसूस हुआ, का मेरे हुसैन देख रही है, उधर फिजा ये मंजर देख रही है, ज़ैनब को बता रही है
زینب نے رونا شروع کیا, ارے میرے نیس نے کیا نقل کیا ہے اس منظر کو, سنیے گا اور یاد رکھیے گا. میرے نیس فرماتے ہیں صدا ہے نالے زینب کو شہر میں پہچانی, قلب سے درد ہوا رنگ روح نورانی, پکارے ناش کا شانہ ہلا کے اے جانی. اب چوتھا مصرع سنیے گا دل پہ ہاتھ رکھ کے, پکارے لاش کا شانہ ہلا کے اے جانی, اب آگے کھول کے دیکھو تو گھر کی ویرانی, اب آگے کھول کے دیکھو تو گھر کی ویرانی, تمہاری ماں ترے خیمہ پہ دھاڑے مارتی ہے, اٹھاؤ اٹھاؤ علی اکبر کو بھی پکار. اللہ اکبر. بس یہ کہنا تھا, ایک مرتبہ پرچی حسین نے نکالی, پرچی کا نکلنا تھا کہ خون کا فوارہ نکلا, ادھر سے خون کا فوارہ نکلا, ادھر حسین کی زبان سے یہ جملہ نکلا, انا للہ و انا الیہ راجعون. ارے 56 برس کا باپ, 18 برس کا گڑیل جوان. حسین نے لاشا اٹھایا, بس یہ آخری جملہ, حسین نے لاشا اٹھایا, لاشا اٹھا کے حسین نے گنج شہیدہ میں لائے, پہلے خیمے میں لے گئے. بس یہ آخری بات آپ سے کہوں گا, ہمت نہیں ہے کہ اس کے بعد میں کچھ عرض کر سکوں, یہ اتنی سخت روایت ہے اور ان آدمی مرثیہ نگاروں نے اس کو لکھا ہے. حسین لاشا علی اکبر کو لائے, خیمے میں آئے, سب سے پہلے زینب کو بلایا, یہ کہہ کے بلایا زینب علی اکبر آ گیا, زینب علی اکبر آ گیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ماتم شروع ہوا علی اکبر کی لاش کے ارد گرد, حسین نے دیکھا لیلا نظر نہیں آ رہی, لیلا نظر نہیں آ رہی. زینب لیلا کدھر ہے؟ زینب نے فضا کو کہا جاؤ لیلا کو بلاؤ. اب فضا لیلا کے خیمے میں گئی تو ایک عجیب منظر تھا, لیلا کبھی خیمے کی اس دیوار سے, کبھی خیمے کی اس دیوار سے. کہتی ہے فضا جب سے علی اکبر کی خبر آئی ہے مجھے دروازہ نظر نہیں آ رہا. پس ہزاروں لیلا کو لایا گیا, لیلا کو لایا گیا. ایک مرتبہ لیلا علی اکبر کی لاش پہ آئی, ایرانی مرثیہ نگاروں نے اس کو نظم کیا ہے اس لیے آپ کو سنا رہا ہوں, اور اس کے بعد آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ اکبر. لیلا لاش علی اکبر پہ آئی, اب جو لاش علی اکبر پہ آئی ایک مرتبہ ہاتھ جوڑ کے کہتی ہیں حسین سے, والی ذرا خیمے سے باہر چلے جائیے, ذرا خیمے سے باہر چلے جائیے. جناب زینب سے کہتی ہے شہزادی آپ بھی خیمے سے باہر چلے جائیے. سب کو خیمے سے باہر نکال دیا, عہدیدار باہر سب کھڑے تھے. ایک مرتبہ زمین کربلا میں زلزلہ آنے لگا, حسین نے کہا زینب ذرا خیمے میں تو جاؤ, یہ کیا ہو گیا؟ ایک مرتبہ زینب خیمے میں گئی تو عجیب منظر تھا, لیلا نے اپنے بال علی اکبر کے خون سے تیزاب کر کے نجف کی طرف منہ کر کے کہا, اے والی نجف, تیزاب لگ گیا. پروردگار میرے ایک ٹوٹے پھوٹے الفاظ کو بارگاہ جناب علی اکبر میں قابل قبول بنا دے. خدایا اس گھر پہ اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما, خدایا اس خانوادے کے مرحومین کو جوار محمد و آل محمد میں جگہ عطا فرما, خدایا بدر بھائی کو صحت کاملہ عطا فرما, ان کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھ. پروردگار ان کی اولاد کی توفیقات خیر میں اضافہ فرما. پروردگار محمد و اہل بیت محمد کا واسطہ, پاک پروردگار اس خانوادے کے تمام مرحومین اور ان کے متعلقین کے مرحومین کی مغفرت فرما, خصوصاً خلیفہ حسن مہدی, خلیفہ حیدر مہدی اور ان خلیفہ خاندان کے جتنے افراد کی تیری بارگاہ میں آ چکے ہیں, اس مجلس کی برکت سے ان کی بخشش فرما. پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ, ہماری دعاؤں کو قبول فرما, آنے والے سامعین کی دعاؤں کو قبول فرما, تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان پر, ملک پاکستان کی حفاظت فرما, ہماری نظریاتی اور جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت فرما, ہمارے علماء خطباء برسیہ گزار منقبت گزار
और फर्श आजा बिछाने वाले तमाम बानियान की तौफीकात में इजाफा फरमा और उनको आफात बलियात अलियो समावी से महफूज फरमा। हमारे बुजुर्गों का साया हम पे सलामत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउ। السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا رب النبيين، السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليك يا شفيع المذنبين، السلام عليك ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا باب الله، السلام عليك يا رسول الله السلام علیکم وعلى جدك وابي السلام علیکم وعلى امك وابي السلام علیکم وعلى قصه المعصومين بني السلام علیکم ورحمه الله وبركاته السلام علیکم يا ابو الفضل عباس بن المؤمنين السلام علیکم ابن سيد الوصيين السلام علیکم ورحمه الله وبركاته السلام علیکم یا غریب الغربا السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیکم یا شمس الشمول السلام علیکم یا انیس النفوس السلام علیکم ایها المدفون والجسوس السلام علیکم سلطان الارض والعجم یا ابو الحسن یا ابن مشرزا الراضی بالقدر والقضاء ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا صاحب السیر الزمان الامان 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 حضرت الزمان السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن السلام علیکم یا منیس والجان عجل اللہ تعالی فرجک وسال اللہ تعالی مخرجک وظہورک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ سے بالکل بیگم حضرت سید فاضلہ حضرت تاج ملیشا اور اس خاندان کے تمام حضور یہ تمام مسلمان اس جگہ پہ 13 محرم سے لے کے